Hello students. Today we will do the last chapter of English, If I Were You. If I Were You, beta, this is the chapter about two persons who resemble each other, but the one is having criminal background while the other one is civilized person. The civilized person's name is Gurat. Actually, he live in a cottage, but that criminal person, he just comes to know about Gerard, that he resembles him, and he just want to take on his identity and dodge the police. Okay, so let's see here. Before you read, Gerard lives alone in a lonely cottage. An intruder who is a criminal enters his cottage. He intends to murder Gerard and take on his identity. Does he succeed? तो it is very much clear. तो बेटा ये जो words हैं, it will be these are the words that you will go through when you will read this chapter. You will have to just match them with the correct answers, with the correct meanings. Okay, we will do them later on. See here the scene. Scene देखिए कैसा है. A small cottage interior. There is an entrance back right which may be curtained. Another door to the left which is must be a practical door. The furniture is simple, consisting of a small table towards the left, a chair or two, and a divan rather upstage on the right. On the table is a telephone. सो दिस इज़ द सीन. ठीक है, कि जिसमें बहुत ही सिंपल सा इंटीरियर है, स्मॉल कॉटेज है, उसकी राइट साइड में एक डोर है, एक एंट्रेंस है, सॉरी, अनदर लेफ्ट साइड में एक डोर है, और एक फर्नीचर बहुत सिंपल है, टेबल है, 2 चेयर्स वगैरह है, एक दीवान है जो बिल्कुल एंट्रेंस के सामने है, और एक टेबल के ऊपर एक टेलीफोन पड़ा हुआ है. When the curtain rises, Gerard is standing by the table, making a phone call. He is of medium height and wearing horn-rimmed glasses. See here, this is Gerard, who is standing by the table. और उसकी हाइट बहुत मीडियम है, वेयरिंग, उसने हॉर्नबिल रिम जो है ये ग्लासेस पहन रखे हैं. हिज ड्रेस इज़ अ लॉन्च कोट. लॉन्च कोट क्या होता है? दैट इज़ अ लॉन्ग कोट जैसी ड्रेस होती है पूरी. एंड अ ग्रेट कोट ऑल्सो. एक लॉन्च कोट है, ठीक है, उसके साथ एक बड़े वाला लॉन्ग कोट डाल रखा है उसने. एंड दिस वॉइस, हिज वॉइस इज कल्चर्ड. कल्चर्ड है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कल्चर्ड हियर? सिविलाइज्ड. अब Gerard. Well, tell him to phone up directly. I must know. Yes, I expect I'll still be here, but you must not count on that. In about 10 minutes time, righto. Goodbye. तो वो फ़ोन कर रहा है, ग्राट किसी से बात कर रहा है, उसको बोल रहा है कि वो डायरेक्टली फ़ोन करे, मुझे जानना है इसके बारे में. और आई एक्सपेक्ट आई स्टिल बी हेयर. मैं एक्सपेक्ट करता हूँ, मैं जस्ट वहीं पे ही पहुँचता हूँ, लेकिन आप उस पर डिपेंड मत करिए. काउंट ऑन का क्या मीनिंग है बेटा? डिपेंड मत करिए. और वो बोल रहा है कि मैं 10 मिनट्स में जस्ट वहीं पे आ रहा हूँ. देन क्या होता है? सी हियर. He puts down the phone and goes to the divan on the left where there is a travelling bag and starts packing. Whilst he is thus engaged, another man, similar in build to Gerard, enters from the right silently, revolver in hand. He is flashily dressed in an overcoat and a soft hat, and he bumps accidentally against the table, and or at the sound, Gerard turns quickly. So वो फ़ोन रखते ही दीवान की ओर चला जाता है, अपनी पैकिंग, जहाँ पे उसका पैकिंग बैग पड़ा होता है, अपनी पैकिंग करने लग जाता है. जैसे ही वाइल्स मतलब जिस दौरान वो एंगेज था अपनी पैकिंग में, तभी एक मैन जो कि उसके जैसा है, सिमिलर इन बिल्ड, उसके जैसा है, ग्राट की जैसे, वो साइलेंटली एंटर करता है फ्रॉम राइट. उसके हाथ में रिवॉल्वर है. सी दिस पर्सन. और वो जो पर्सन है वो फ्लैशली ड्रेस्ड है. फ्लैशली जिसने कलरफुल ड्रेस पहन रखी है, ठीक है, और ओवरकोट है, एक सॉफ्ट हैट है. देन एक्सीडेंटली वो जैसे ही मूव करता है तो वो टकरा जाता है, बम करता है, ये टेबल के साथ वो टकरा जाता है एकदम से. और एट द साउंड, उसी साउंड पर ग्रैड जो है वो एकदम से टर्न करता है. ग्रैड प्लेजेंटली. वाई, दिस इज अ सरप्राइज मिस्टर.
तो ग्राड जो है वो चाहे वो उसको जानता नहीं है कि वो कौन है उसके जो घर घुस आया है, लेकिन फिर भी वो बहुत ही प्लेजेंटली खुशी से बोलता है कि ये तो सरप्राइज़ है मिस्टर। अब एड उसने क्यों बोला, क्योंकि उसको उसका नाम नहीं पता है और ग्राड उसका नेम जानना चाहता है। तो इंट्रूडर बोलता है I'm glad you are pleased to see me. I don't think you will be pleased for long. Put those paws off. तो इंट्रूडर बोलता है कि मैं खुश हूँ कि तुम मुझे देखकर खुश हो, तो लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम ज़्यादा लंबे समय तक खुश रह पाओगे। अपने हैंड्स ऊपर करो, पाज यानी कि हैंड्स ऊपर करो। तो गिराट बोलता है दिस इज़ ऑल वेरी मेलोड्रामेटिक, नॉट वेरी ओरिजिनल परहैप्स, बट गिराट बोलता है कि ये तो बहुत ही मेलोड्रामा, बहुत ही बड़ा एक ड्रामा की तरह लग रहा है, एक ओरिजिनल तो नहीं लग रहा है शायद। पर तो इंट्रूडर बोलता है ट्राइंग टू बी काम एंड, तो इंट्रूडर बोलता है तुम काम होने की कोशिश कर रहे हो। एंड अब उसे इंट्रूडर को भी कुछ खास ज़्यादा ग्राट का नेम नहीं अच्छे से पता है। एंड देन ग्राट बोल रहा है नॉन चैलेंट इज योर वर्ड आई थिंक। तो ग्राट क्यों बोल रहे हैं नॉन चैलेंट, कि मतलब तुम नॉट चैलेंट क्या क्या मीनिंग है, मैं नॉट शोइंग एनी एंग्जाइटी, कोई इंटरेस्ट शो नहीं कर रहे हैं। तो ग्राट बोल रहा है कि तुम ऐसा शो करने की कोशिश कर रहे हो कि तुम इंटरेस्टेड नहीं हो, ऐसा तुम शो कर रहे हो लेकिन ऐसा तुमसे हो नहीं पा रहा है, यू कैन से। तो इंट्रूडर बोलता है थैंक्स अ लॉट, यू विल बी सून स्टॉप बीइंग स्मार्ट, आई विल मेक यू क्रॉल, आई वांट टू नो अ फ्यू थिंग्स सी। तो इंट्रूडर बोलता है ओके थैंक्स अ लॉट, लेकिन तुम अब अभी स्मार्ट बनना बिल्कुल बंद कर दोगे, क्योंकि मैं तुम्हें अभी रेंगने लगा दूंगा, क्रॉल। ओके, तो अभी मैं कुछ फ्यू थिंग्स मैं जानना चाहता हूँ, देखो। तो ग्राट क्या बोलता है anything you like, I know all the answers, but before we begin I should like to change my position, you may be comfortable but I'm not। तो ग्राट बोलता है हाँ हाँ कुछ भी, मैं सबके आंसर्स जानता हूँ, लेकिन इससे पहले मैं अपनी पोजीशन चेंज करना चाहता हूँ। तुम चाहे कंफर्टेबल हो लेकिन मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, क्योंकि इंट्रूडर ने ऐसे उस पोजीशन में है, गन पकड़ी हुई है और गिराट जो है वहीं पर है गिराट, तो ही इज़ नॉट कंफर्टेबल ओवर देयर। तो इंट्रूडर बोलता है सिट डाउन देयर, नो फनी बिजनेस, motions to a chair and seats himself on the divan by the back. Now then, we will have a nice little talk about yourself. तो इंट्रूडर क्या बोलता है वहीं बैठ जाओ, अभी बिल्कुल भी कोई फनी बिजनेस नहीं होगा, कोई मजाक की बात नहीं होगी। फिर वो ऐसे ही चलते चलते एकदम से चेयर पर बैठ जाता है और उसके बाद सॉरी बैठता नहीं है, चेयर पे के साथ में से होता हुआ चेयर के साथ में से अपने आप को वो दीवान पे बिठा लेता है जहाँ पे वो पैकिंग बैग पड़ा हुआ है। तो वो बोलता है नाउ अब हमारी एक नाइस सी टॉक होगी अबाउट तुम्हारे बारे में, ठीक है। तो गिराट बोलता है एट लास्ट अ सिंपैथेटिक ऑडियंस। अब वो सिंपैथेटिक ऑडियंस किसको बोलता है, कि मतलब हाँ एक ऐसी सहानुभूति रखने वाली मेरी ऑडियंस, मतलब इन वर्ड से क्या पता चलता है कि ये ऑडियंस इन चीज़ों से शायद गिराट का कुछ लेना देना है, उसके कुछ प्रोफेशन ऐसा है जिसमें ऑडियंस होती है, या फिर जैसे उसने मेलोड्रामेटिक वर्ड का यूज़ किया, तो इसका मीनिंग क्या है कि उसका प्लेस के साथ या फिर कुछ स्टेज शो कुछ ऐसे इसके साथ क्या है, कुछ बिजनेस है, उसका कोई प्रोफेशन ऐसा है, ठीक है। तो आई टेल यू द स्टोरी ऑफ माई लाइफ, तो मैं तुम्हें अपनी लाइफ की स्टोरी बताऊंगा, कैसे हाउ एज अ चाइल्ड आई वॉज स्टोलन बाय द जिप्सीज एंड वाई एट द एज ऑफ 32 एंड फाइंड माई सेल्फ इन माई लोनली एसेक्स कॉटेज हाउ। तो वो गिराट बोलता है कि हाँ मैं तुम्हें बताऊंगा कि कैसे एक एज अ बच्चा जब मैं था तो तब मुझे जिप्सीज जो थे, जो ये होते हैं दहशतगर्द होते हैं, उनको जिप्सीज बोल देते हैं, वो मुझे उठा के ले आए, और कैसे आज मैं 32 साल की उम्र में अपने आप को अकेला, मैं खुद अकेला रहता हूँ। एसेक्स जगह का नाम है, जंगलों, एसेक्स जंगल है वहाँ पे, एसेक्स के जंगलों में मैं यहाँ पे एक कॉटेज में एक झोंपड़ी में कैसे रहता हूँ, क्यों रहता हूँ। तो इंट्रूडर बोलता है कीप इट टू योर सेल्फ, जस्ट आंसर माई क्वेश्चंस, यू लिव हियर अलोन, वेल डू यू। तो इंट्रूडर बोलता है ये सब कुछ अपने पास रखो, सिर्फ मेरे क्वेश्चंस का आंसर दो। क्या तुम यहाँ पर अकेले रहते हो, क्या तुम
तो गिराट बोलता है, आई एम सॉरी, आई थॉट यू वर टेलिंग मी नॉट आस्किंग मी, अ क्वेश्चन ऑफ इन्फ्लेक्शन, योर वॉइस इज अनफेमिलियर। तो गिराट क्या बोलता है कि सॉरी, मुझे लगा कि तुम मुझे बता रहे हो, मुझसे पूछ नहीं रहे हो। क्वेश्चन ऑफ इन्फ्लेक्शन यानी कि तुम्हारी आवाज़ में उतार चढ़ाव आ रहे हैं, कभी लो हो जाती है, कभी हाई हो जाती है। तुम्हारी वॉइस बहुत अनफेमिलियर है, बहुत अनफेमिलियर है कि पहले कभी मैंने सुनी नहीं है। ठीक है, तो गिराट अभी भी पूछना चाहता है कि वो कौन है इंट्रूडर। तो इंट्रूडर ने बोला विद एम्फेसिस, डू यू लिव हेयर अलोन। तो वो दोबारा से वही वाला क्वेश्चन पूछता है कि क्या तुम यहाँ पे अकेले रहते हो। तो गिराट बोलता है एंड इफ़ आई डोंट आंसर, और अगर मैं आंसर नहीं दूँ तो इंट्रूडर बोलता है यू हैव गॉट अनफ सेंस नॉट टू वॉन्ट टू गेट हर्ट। तो कहता है कि शायद तुम में इतनी सेंस तो होगी कि तुम दोबारा चोट नहीं खाना चाहते हो। तो गिराट बोलता है आई थिंक गुड सेंस इज शोन मोर इन द एबिलिटी टू पेन दैन to avoid pain than in the mere desire to do so. What do you think, Mr. तो वो गिराट बोलता है कि एक मतलब वाइजनेस जो है, गुड सेंस किस में होती है, ऐसा कुछ करना जिससे हम पेन को अवॉइड कर सकें, ना ही सिर्फ इच्छा रखना कि हाँ हम पेन से दूर रहें। मतलब असल में वो जो गिराट है ही वॉज इवन चाहे वो बात कर रहा था इतने लंबे समय तक, फिर भी वो अवॉइड कर रहा था कि कहीं वो इंट्रूडर, क्योंकि उसके हाथ में गन थी, कहीं कोई नुकसान ना पहुंचाए। ठीक है, तो इंट्रूडर बोलता है, अभी भी गिराट बोल रहा, उसका नेम उसको नहीं पता है, मिस्टर एर अभी भी पूछना चाह रहा है। तो इंट्रूडर बोलता है नेवर माइंड माई नेम, आई लाइक योर्स बेटर मिस्टर गिराट, व्हाट आर योर क्रिश्चियन नेम। तो इसका मीनिंग क्या है, गिराट को इंट्रूडर को गिराट का नेम पता है ना। तो वो बोलता है नेवर माइंड, मेरे नाम की छोड़ो, मुझे तुम्हारा ज़्यादा अच्छा लगता है मिस्टर गिराट। व्हाट आर योर क्रिश्चियन नेम्स। तो तुम्हारा क्रिश्चियन नेम क्या है। क्रिश्चियन नेम होता है बेटा, क्रिश्चियन नेम क्या है कि तुम्हारा रखा गया नाम क्या है, पूरा नेम क्या है तुम्हारा विद योर कास्ट और वट एवर। ठीक है, तो गिराट बोलता है विंसेंट चार्ल्स, तो मेरा ये नाम ये है विंसेंट चार्ल्स। तो इंट्रूडर बोलता है डू यू रन अ कार, क्या तुम कार चलाते हो। गिराट बोलता है नो। तो इंट्रूडर बोलता है दैट्स अ लाई, यू आर नॉट डीलिंग विद अ फूल, आई एम एज स्मार्ट एज यू एंड स्मार्टर एंड आई नो यू रन अ कार, बेटर बी केयरफुल वाइस गाय। तो इंट्रूडर बोलता है तुम झूठ मत बोलो कि तुम एक फूल के साथ डील नहीं कर रहे हो, मैं उतना स्मार्ट हूँ जितने तुम स्मार्ट हो, इवन तुमसे ज़्यादा स्मार्ट हूँ। तुम एक कार चलाते हो, अच्छा रहेगा अगर तुम केयरफुल रहो वाइस गाय। तो गिराट बोलता है आर यू अमेरिकन और इज दैट मियरली अ क्लेवर इमिटेशन। तो गिराट अब उसकी बात को काटते हुए बोलता है क्या तुम अमेरिकन हो या फिर अमेरिकन एक्सेंट की एक कॉपी कर रहे हो। इमिटेशन का क्या मीनिंग है, कॉपी कर रहे हो। तो इंट्रूडर बोलता है लिसन, दिस गन्स नो टॉय, आई कैन हर्ट यू विदाउट किलिंग यू, स्टिल गेट माई आंसर। तो इंट्रूडर बोलता है देखो सुनो, ये गन एक टॉय नहीं है, मैं तुम्हें अभी भी हर्ट कर सकता हूँ तुम्हें मारे बिना, और फिर भी अपने आंसर्स ले सकता हूँ तुमसे। तो गिराट बोलता है ऑफ कोर्स, इफ़ यू पुट इट लाइक दैट आई विल बी ग्लैड टू असिस्ट यू, I do possess a car and it's in the garage round the corner. तो गिराट बोलता है हाँ ऑफ कोर्स, अगर तुम अपनी गन ऐसे ही रखोगे तो मैं तुम्हें हेल्प करने में, असिस्ट करने में बहुत खुशी महसूस करूँगी। यानी कि वो उसको थोड़ा सा उसका ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहा है, कि मतलब ये भी उसको शो करने की कोशिश कर रहा है कि वो ज़्यादा डर नहीं रहा है। तो कहता है हाँ मेरे पास कार है, और वो उस कोने की उस और मेरा गैराज है वहाँ पे खड़ी है, वहाँ पे है। तो इंट्रूडर बोलता है दैट्स बेटर, डू पीपल ऑफन कम आउट हियर। तो इंट्रूडर बोलता है कि ओके अच्छा है, क्या यहाँ पे लोग आते हैं। तो गिराट बोलता है वेरी रेयरली, सरप्राइजिंगली फ्यू पीपल टेक द ट्रबल टू विजिट मी, दैट्स द बेकर, there is the baker, the greengrocer, of course, and then there is the milkman, quite charming, but no one so interesting as yourself. तो गिराट बोलता है हाँ बहुत कम, हैरानीजनक, बहुत ही कम लोग जो हैं मुझे विज़िट करने की दिक्कत उठाते हैं। एक बेकर आता है यहाँ पे, एक सब्जी वाला आता है, एक मिल्कमैन आता है जो कि बहुत ही चार्मिंग है, और लेकिन तुम्हारे जितना इंटरेस्टिंग कोई भी नहीं है। तो इंट्रूडर
Then intruder, what happened to know? I happen to know that you never see tradespeople. मुझे पता चला है कि तुम्हें ज़्यादा व्यापारी लोग नहीं देखते आते हैं, नहीं मिलते हैं.